एक ज़बरदस्त नुस्खा बताता हूँ आपको। आपको आपकी खाँसी चाहे कितनी भी पुरानी हो, सूखी हो या बलगम वाली हो, इस नुस्खे का इस्तेमाल करें और तुरंत राहत पाएँ। थोड़े से अदरक को पीस लें और इसके आधा चम्मच रस को अलग कर लें और उसमें 1 चम्मच शहद मिला लें और उसे फिर खाएँ। उसके खाने के आधे से 1 घंटे बाद तक कुछ भी नहीं खाएँ-पिएँ। 2 से 4 दिन तक ऐसे ही आप करें, रेगुलर सुबह-शाम। आपको आपकी खाँसी में अपने आप चमत्कारिक रूप से फ़ायदा होने लगेगा। इस नुस्खे को और ज़्यादा असरदार बनाने के लिए इसमें 1 चुटकी काली मिर्च पाउडर ज़रूर मिलाएँ। ऐसे ही टिप्स को पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। स्वस्थ रहें, खुश रहें।